स्पीड 1, 2, 3 पर सीरीज बल्ब चालू, पर कॉमन से लाइन गायब। बिना मोटर खोले चालू करेंगे। अब ऊपर कैपेसिटर के इस ब्लैक और येलो तार में से ब्लैक वाले में एक एक्स्ट्रा तार जोड़कर सीधे नीचे स्विच बोर्ड में ले आओ। अब ऊपर से जो तार हम नीचे लाए हैं वही है हमारा नया कॉमन। इसे सीधे मेन प्लग के न्यूट्रल वाले तार से जोड़ दो और प्लग का दूसरा तार नीचे स्विच के लाइन पर लगा दो। पंखा बिना खोले फुल स्पीड में चालू, और अगर पंखा उल्टा घूमे तो ऊपर वाला एक्स्ट्रा तार कैपेसिटर के दूसरे तार पर लगा देना, चक्कर सीधा हो जाएगा।